You guys, welcome to an all new vlog. Well, you were not expecting one, I am aware. This is my hello mic testing vlog. You'll know exactly why. By the way, good morning. And this is how my morning starts. Subah ho gayi, thoda sa fiber jana chahiye body ke andar, and I like this combination of mango and bananas. I used to like apple and bananas more earlier. Okay, there is something wrong. Is it the weather? Because like it's monsoon time there. Oh my god. This morning when I tried to kiss him, I was like, मेरे पूरे oh my god, I didn't notice all this. मेरा कुत्ता गंजा तो नहीं होने वाला लग रहा है. I was शांति से reading this on my bed and I get a call. Hello Swagata, have you reached this and this place? And I'm like, है? 2 बजे नहीं पहुंचना था? She's like, no, we scheduled it for 12. It's 12:10 right now, as we speak. I think it might be 15 by now. बात ये है कि अभी मुझे नहाना है, ready होना है. I might be skipping lunch for now. I'll come back and do it. Apparently there was a mail shared which I did not check, so I'm late. मैं ready होती हूँ जाके. Did I even make an introduction to this vlog yet? I don't think so. Hello there you guys. Hi, I'm Swagata Dev. I haven't vlogged in quite a bit, and because I have plans for this weekend, not really, but like the coming weekend I might be traveling. So ye vlog main particularly isliye bana rahi hu so that I can test my device. But ki ha chalo test bhi ho jayegi, ek vlog bana ke bhi dekh lete hain. I haven't been making vlogs in a long time. I've been doing my beauty videos, which are of course always going to be there. I enjoy doing them a lot, y'all know that. So those are going to be probably for Sunday, but we haven't figured that out yet. But I have travel plans. अब थोड़ा जीने का मन कर रहा है मुझे, ठीक है? तो उसकी वजह से I thought that I'll start vlogging again. मम्मी ने साफ कर दिया है. What do I wear? I'm ready, I think. And मतलब मेरे लेंस खराब हो गए, पता है? तो मैं क्या स्टाइल करूँ इसमें? मैं वैसे भी चश्मा पहनने वाली हूँ. डजेंट रियली मैटर. बट यू नो व्हाट हैपेंड, इंटरेस्टिंग डिटेल. ओके, तो टुडे मॉर्निंग आई वोक अप एंड देन आई रियलाइज कि अपने ना इंस्टाग्राम पे एक, बिकॉज मुझे ना बहुत लोग मैसेज भेजते हैं, आई नेवर गेट द मैसेजेस. आई डोंट गेट पीपल्स मैसेजेस. यू नो समटाइम्स आई मीट देम इन रियल लाइफ एंड देर लाइक, आई मैसेज यू ऑन इंस्टाग्राम एंड दे थिंक दैट आई एम थ्रोइंग सम एटीट्यूड. बट ऐसा कुछ नहीं है, आई एम नॉट गेटिंग एनी ऑफ द मैसेजेस. So what happened is today I saw that there is this thing called एकदम मतलब अपने इसके नीचे जाने से एक ना ऐसा देखो hidden request करके दिखाई देता है, ठीक है? I never realized कि ऐसा भी कुछ है, ऐसा भी कुछ होता है. I never opened this and then इसमें भी शायद only 1 month तक के पुराने messages आते हैं probably. Yeah, I can see the last message I am seeing is like 3 weeks older. And I was like, brother, then I have missed out on probably so many maybe important messages, maybe as a bakchod messages. And then maza aa raha tha, theek hai. I suddenly opened this and I'm like, okay bro, there's like so many messages, and I was like finding it very interesting. Okay, so I was going through everything and then maine dekha koi to ek hai jo random, matlab usne apna dp pe nahi dala, there's no profile photo, but they were sending like bahut hi हार्ड हिटिंग शायरी भेज रहे हैं, ठीक है? तो मैं भी बकचोद, मैंने भी उसको रिप्लाई कर दिया, ठीक है, कि ऐसी ज्ञान भरी बातें भेजते रहना. तो तब से ये इंसान जिसका कोई प्रोफाइल पिक्चर भी नहीं है, दे हैव बीन सेंडिंग मी शायरी. सुनाती हूँ, एक मस्त मस्त लिखा, ये वाला मस्त है. मैं कल भी सफ़र में था, मैं आज भी सफ़र में हूँ. कल अपनों की तलाश में था, आज मैं अपनी तलाश में हूँ. खुद लिखा भी है, से वाह. मैंने भेजा भी है, वाह वाह वाह. बिल्कुल खतरों के खिलाड़ी टाइप्स. आई वोर दिस लार्ज हील विच वॉज एक्चुअली कंफर्टेबल बट वेरी हैवी. दैट वॉज द मेन प्रॉब्लम. इफ माई एंकल फॉर अ मिली सेकेंड ऑल्सो वेंट दैट वे, फिर खत्म. बट आई रीच सेफ एंड देन आई गॉट टू द सैलॉन विच वॉज बी ब्लंट वेर आई हैड माई वर्क today. It was a facial which I had to take and then know about it, post about it, inform you all about it, and it was a skin treatment basically. So wahi sab chal raha tha. Apparently mere shakal pe sab kuch kharab hai, sab kuch, samajh rahe ho, sab kuch kharab hai. Khali impurities nahi hai, usko chhod ke everything is at peak level. Peak level ruins. Okay, moisture नहीं है, pores open है, spots है ढेर सारे, wrinkle आ रहे हैं. मेरे को पता है मैं 27 हूँ. एंड देन केराटिन, ये पता नहीं क्या है लेकिन ठीक है. एंड देन खाली इम्प्योरिटीज़ नहीं है. I'm like, what the fuck?
getting this treatment done. This one. ये कराने से मेरी शक्ल ऐसी हो जाएगी, ऐसा बताया गया है मुझे. Just kidding guys. तो ये बाथरूम कितना क्यूट सा है देखो. बट what I have actually come to tell you is, जितनी बार भी मैं कुछ ऐसा फेशियल या फिर मेडिफेशियल कुछ भी कराने के लिए काम से कहीं पे आती हूँ, आई रियलाइज लाइक दे टेल मी, इट्स नॉट दैट आई रियलाइज, दे टेल मी एंड दे शो मी हाउ बैड माई स्किन इज, एंड इट्स लाइक यू कैन नॉट विन. तुम भी आओगे ना, ये मेरे पे नहीं है, तुम भी आके देखो, तुम्हारे एज के हिसाब से तुम्हारी स्किन काफ़ी गई गुजरी हो चुकी होगी बाय नाउ. आई एक्सप्लेन टू यू माय इक्वेशन. मैं करा रही हूँ लेज़र, ठीक है, लेज़र यू नो राइट, लाइक हेयर रिमूवल. सो या आई एम गेटिंग इट डन ऑल ओवर. मुझे मेकअप वीडियोज करने होते हैं तो आई डोंट वॉन्ट टू डू द फेशियल रेजर थिंग, सो आई एम गेटिंग दैट ऑल्सो डन. बिकॉज ऑफ दैट मेरे को हो रही है स्किन थिनिंग, ठीक है, तो स्किन थिनिंग की वजह से पोर्स हो जाएंगे, मुझे स्किन सेंसिटिविटी हो जाएगी, लेकिन करवाना तो पड़ेगा. तो एक तरफ मैं ये करवाऊँ, एक तरफ मेरे को स्किन का बैरियर भी ठीक करना पड़ेगा क्योंकि अब तो मैंने सेंसिटिव कर दिए इसको. तो हाउ डू यू विन? देयर इज बेसिकली नो वे टू विन. पहली बात तो दुनिया भर ने मिलकर सारी दे रखी है हमको इनसिक्योरिटीज, उसके बाद उसके लिए कुछ करो तो कुछ और रिएक्शन हो जाता है. ये बोल के अब मैं करवाने जा रही हूँ अपना फेशियल. ओके चलो तुमको फटाक से बी ब्लंट के इंटीरियर्स दिखाया जाए. एक्चुअली आई हैवंट बीन टू दिस वाला बी ब्लंट, दिस इज ऑपोजिट टू शूलिंग ब्रांड. द वन दैट आई हैव बीन टू इज द वन नियर नेपाली मंदिर एंड आई हैव नेवर बीन टू दिस वन. सो दिस इज एक्चुअली बिगर एंड मच प्रीटियर. सेकेंड लास्ट स्टेप पे है हम अभी ट्रीटमेंट के एंड गाइस ये फुटेज देख के रियलाइज हुआ कि वो जो मम्मी वाली मूवी वाली मम्मी थी ना, वो भी मुझे देख के डर जाती इस कंडीशन में. ओह माय गॉड, लुक एट मी, इट्स लुकिंग वेरी ड्राई एंड ऑल. इट्स नॉट दैट ड्राई, इट्स कॉल्ड राइट. आई एम गेटिंग अ मसाज एज वी स्पीक. आई हैव बीन थिंकिंग अबाउट चेंजिंग दिस मिरर सिंस 7 months now and I never got to changing it. अब मैं इसको चेंज करके रहूँगी एक ना एक दिन guys, एक ना एक दिन. Anyways, now it's time to go to gym. I'm almost ready. बहुत देर हो गई है, 9 बजने वाले हैं and that's because the traffic was really bad. Also, I went to my friend Christie's hotel to grab some stuff which is my birthday gift and after coming back from the gym I'm gonna open my birthday gift. My birthday was 2 months back, birthday gift later at night, but now I'm having my black coffee, my bag's ready and ye meri scooty chabi. Let's go to gym. मत पूछो कि मैंने ये cinematic footages क्यों डालने की कोशिश की. I've changed into my lenses. I'm gonna put this. Okay. The reason being, my gym friend told me कि ज़्यादा वर्कआउट करने के लिए अच्छा फील भी होना पड़ता है. सो आई यूज अ लिटिल बिट ऑफ ब्लश. मेट माई ट्रेनर नीचे, आई जस्ट मेट हिम एंड ही इज लीविंग, ही इज गोइंग सम, ही हैज़ अनदर बिजनेस दैट ही डज, सो आई सपोज ही हैज़ सम ट्रबल विथ हिज जॉब, लाइक द अदर जॉब अपार्ट फ्रॉम बीइंग अ ट्रेनर. आई एम गोना मैनेज, आई एम गोना डू मिक्स टुडे एंड आई हैव टू डू इट टुडे, आई हैव टू वर्क आउट टुडे बिकॉज टुमारो एंड द डे आफ्टर आई विल नॉट बी वर्किंग आउट बिकॉज आई एम गोइंग. दिस इज पोस्ट जिम. इतना मेहनत चल रहा है, आई एम शोइंग यू दैट बिकॉज बहुत मेहनत चल रही है लेग्स के पीछे, लेकिन इतना स्लो है गाइज. ओह माय गॉड, इट्स सो स्लो. आई सी इट्स नॉट इजी. आई मीन आई थॉट कि कितना ही टाइम लगेगा, मतलब यू नो इफ आई वर्क रियली हार्ड हो जाएगा 3-4 महीना. And by the way, I was too shy to take the GoPro inside the gym. So I'm gonna do it one of these days when I feel a little less shy. But just a random gym near my house. There is no reason I have joined it except for the fact that it's near my house and my trainer is really nice. वैसे 11:30 हो चुकी थी तो दैट्स व्हाई देर इज़ नोबडी एट द जिम राइट नाउ. एंड गाइज इफ यू इमेजिन मी टू ऑलवेज हैव माय एयरपॉड्स ऑन लिसनिंग टू समथिंग एंड देन जस्ट लाइक डांसिंग अराउंड ऑल द टाइम, दैट इज एग्जैक्टली हाउ आई लिव. इसीलिए सिक्योरिटी कैमरा से मुझे थोड़ा सा डर लगता है बिकॉज सिक्योरिटी कैमराज और इंसानों से, बिकॉज कोई मुझे ऐसे देख लेगा तो भयंकर जज कर लेगा और करना भी चाहिए बाय द वे. ओ बाय द वे, माय मॉम एक्चुअली ओपन्ड अप ऑल द गिफ्ट्स बिफोर आई कुड इवन टच इट. सो बट कोई बात नहीं, काफ़ी क्यूट सी चीज़ें थी.
वैसे भी सारे 12 बज गए हैं एंड आई हैव टू स्लीप बिकॉज टुमारो मॉर्निंग वी आर लीविंग एट 7 विच इज क्रेजी. आई डोंट थिंक माई फ्रेंड्स आर गोइंग टू बी वेकिंग अप एट 7. आई नो देम एंड आई नो माई सेल्फ ऑल्सो. यू नो माई माइंड इज गोना बी लाइक इफ दे वेक अप बाय 7. मेरा और एक प्रॉब्लम है, मैं हूँ भुलक्कड़. एक बार बोल देती हूँ यहाँ पे, मुझे जो है अपना स्पीकर लेके जाना है और एक तो ठंडी के कपड़े. ये व्लॉग में मैंने सारा कुछ कैप्चर, ऑफकोर्स आई कुडंट डू इट, माई डे इज़ वे मोर एक्सटेंसिव. ठीक है, इसको मैं वॉक पे भी लेके गई थी जिम से आने के बाद, वरना ये मुझे पागल कर देता है अगर मैं इसको लेके नहीं जाती. एंड ऑल्सो टूडे आई डेंट वॉन्ट आउट बिकॉज दिस व्लॉग इज माई हेलो हेलो माइक टेस्टिंग व्लॉग. ओके, इट इज़ आई थिंक आई एम गोना नेम इट हेलो हेलो माइक टेस्टिंग. I'm not kidding, by the way. So, that was it for this vlog. I'll see you in my tomorrow. Just gonna go for a nature-filled Saturday after a very long time with my girlfriends. I'll see you in the next vlog soon. Bye.